अल्मदुल्ल रबीआलम वसला तो वसलाम असूल करीम प्राइमरी स्कूल में जब पढ़ते थे और हिसाब का जब पीरियड आता तो जब हिसाब करते तो एक फार्मूला होता कि फ़र्ज़ कीजिए इस चीज़ की ये क़ीमत है उस वक़्त उसकी कोई क़ीमत नहीं होती थी अंदाज़न फ़र्ज़ करते थे हम एक मफरूज़ा कायम करते थे कि फ़र्ज़ कीजिए इस चीज़ की ये कीमत है और उस पर ही वो पूरा सवाल और उसका जवाब जो है मुनसर होता था उस पर इस दुनिया की ज़िंदगी में भी हमने फ़र्ज़ कर लिया है जिस तरह उसकी कीमत हक़ीकी नहीं होती थी इस तरह इस दुनिया में भी हमने बाज चीज़ें फर्ज कर ली हैं एक मफरूज़े पर जिंदगी गुजार रहे हैं हम ना। हालांकि सबको मालूम है कि ये दुनिया आरजी है यहाँ से गुजर जाना है और एक मुसलमान होते हुए तो हमारी ईमानियात हमारा ईमान है इसके ऊपर कि इस दुनिया से गुजर जाना है और एक और दुनिया है जिसमें हमें हिसाब पेश करना है मगर एक मफरूज़े पर हम ये ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि हाँ ठीक है हो जाएगा सब कुछ हो रहा है ये भी हो रहा है देख लिया जाएगा बहुत सारी चीज़ें हैं अल्लाह रहम करने वाला है अल्लाह गफूर रहीम है इसी बात को अल्लाह सुबहाना कुरान में एक जगह फरमाया है हमें मुखातिब किया उसने या माँ गर्रा का बे रब करीम ए इंसान तुझे किस चीज ने अपने रब से धोखे में डाला हुआ है क्या चीज है वो कौन सा मफरूजा है जिसकी वजह से तू अपने रब की तरफ से किसी धोखे में पड़ गया है तुझे याद ही नहीं है कि किस क़दीर की जात जो है वो तेरी मालिक और खालिक है तूने क्या वादा किया है मुसलमान जब तू अपने आप को कहलाता है तो क्या मतलब है इसका या होल इंसान पूरी कायनात के इंसानों को कह दिया माँ गर्रा का बे रब कल करीम तू अपने रब करीम की तरफ से किस धोखे में पड़ा हुआ है यही एक मुसलमान की जिंदगी का भी धोखा है मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ों मेरे दोस्तों हम मुसलसिल ये गुफ्तु कर रहे हैं और गुफ्तगु का मकसद भी यही है कि हमारा ताल्लुक अपने रब की ज़ात से हो जाए अल्लाह ने दुनिया में रहने से मना नहीं किया अल्लाह ने अच्छी तरह खाने पीने से मना नहीं किया बीवी बच्चों से मना नहीं किया दोस्त यारों में बैठने से मना नहीं किया उसने कहा है सब कुछ करो मगर हर वक्त ये याद रखो कि मैं तुम्हारा रब हूँ तुम्हें एक दिन लौटकर मेरे पास आना है उस दिन फिर अल्लाह ने बताया कि तुम्हें मालूम हो जाएगा आले मत नफसुम अदारत हर नफ्स को मालूम हो जाएगा कि वो आज के लिए क्या चीज लेकर हाजिर हुआ है अल्लाह सुबहाना याद दिला रहा है हमें जिनके किस चीज से धोखे में डाला हुआ है वो बात हमें याद दिला रहा है कि उस दिन आले मत नफसुम अदारत उस दिन अगर तुझे मालूम हुआ कि तू क्या लेकर हाजिर हुआ है और तेरे हाजिरी नाम में कुछ नहीं हुआ तो बहुत खसारा होगा दूसरी जगह फरमाया उस दिन जब तू मेरे सामने हाजिर होगा फिर तुझे ख्याल आएगा आ क्या -क्या पीछे छोड़कर आया था तू उस दिन तुझे मालूम होगा कि जिंदगी किस मफरूजे पर गुजारी थी तूने क्या पीछे छोड़ाया असल चीज तो पीछे ही छोड़ाया जो तो तेरी ज़िंदगी थी जो जो कारनामे तूने किए मुझे भूला गया भूला रहा मुझे और आज ही तुझे याद आएगा कि तेरे पास है क्या ये है वो मफरूज़ा जिस पर अल्लाह ना करे कि हमारी ज़िंदगी गुजरे वहाँ क्या ले जाकर हाजिर करना है हमें वो यहां पर बनाना है और यहां पर जब बनेगा जब हम अल्लाह अपने अल्लाह के हुक्म पर चलेंगे दूसरी जगह फरमाया यही बात याद दिलाने के लिए गर्र कबे रब कल कर करीम तुझे रब करीम से किस चीज ने धोखे में डाल दिया तुझे पता नहीं है मैंने क्या कहा क्या, कोई चीज नहीं छुपाई तुझसे तुझे तेरी हिदायत का रास्ता भी बता दिया सोचने को दिमाग भी दे दिया और तुझे बता भी दिया कि यकीन ही आएगा इस बात से मफर है ही नहीं फम्मा मन ऊत या किताब हूब यमीन ही फसोफ़ा युहाबो हिसाब यसीरा जिसके सीधे हाथ में उस दिन नाम आया माल दिया गया आप और हम खड़े हुए होंगे देख रहे होंगे आज भी हम जिस तरह देखते हैं कि जब हमारे बच्चे कॉलेज या स्कूल के आखिरी टाइम में होते हैं उनकी जो है ग्रेजुएशन सैरमनी हो रही होती है एक जगह खड़े हुए हैं उनका नाम लिया गया है बुलाया जाता है और उनकी डिग्री उनके हाथ में दी जाती है इस दुनिया में हम खुली आंखों से देखते हैं अल्लाह ने इसी कुरान में फरमाया, एक दिन ऐसा ही होगा तेरा नाम पुकारा जाएगा और और जब तेरा नाम देंगे, तू सीधा हाथ करेगा और तेरे हाथ में दे दिया गया बहुत खुश होगा तू फसोफा यू हा सबोरा उसी वक्त समझ लेगा तू तु कि तुझसे हल्का हिसाब लिया जाएगा क्योंकि तुझसे कहा गया था सीधे हाथ ही की तरफ से तुझे दी दिया गया था ये वजन कलबो असूरा और अपने घर वालों में खुशी खुशी वापस जाएगा तू गौर से सुनिए जरा वजन कलिबो अलाही मसूरा मां सब घर वाले दोस्त यार अहबाब इसी तरह अल्लाह हमें इसी तरह उठाएगा जिस मुआरे में जिन लोगों के साथ हमने यहाँ जिंदगी गुजारी है जिनके साथ अगर अच्छाई से गुजारी होगी वो भी वहाँ मौजूद होंगे और जिनके साथ बुराई के साथ, साथ गुजारी होगी वो भी वहाँ मौजूद होंगे अगर अच्छे काम किए होंगे तो हम भी खुश होंगे हमारे अजीज़ अकरबा भी खुश होंगे और अगर नहीं तो हम भी रंजीदा होंगे और हमारे घर वाले भी रंजीदा होंगे ये पहली ये पहला सीन है जो दिखाया है वम्मा मनूत या ही फसोफा सबो हिसाब यलेबोला मसरूरा अपना नामा एमाल सीधे हाथ में लेकर वो खुश खुश घर वालों के पास जाएगा अभी दूसरी दूसरी ये चीज़ देखिए जिसके लिए अल्लाह ने कहा है कि किस चीज़ ने तुझे ढोके में डाला हुआ मेरे से वह अमाम किताबा हो वही जब हम नामा एमाल हमारे फरिश्ते लेकर जाएँगे उसे मालूम होगा तो अपना क्या करेगा वो अपने हाथ पीछे कर लेगा लेना नहीं चाहेगा उसे मालूम होगा कि आज नामा या माल में क्या है क्या मिलने वाला है मुझे पीछे कर लेगा अपनी पुष्ट के हाथ फरिश्ते पीछे ही से उसका नाम आमा आमा अमाल आमा, उसके हाथ में देंगे फसोफा यू वनूतिया किताबा वही फसोफा फयोफा फसोफा अम्मा मनुत या किताबारी फसोफा अल्लाह हुका पर इन्ना ही रहा जब उसके पीछे से हाथ से दिया जाएगा उसे मालूम हो जाएगा कि कम बख्ती का दिन है उस बुरी जगह जाने का दिन है जहाँ का अल्लाह ने पहले मुझे वादा कर लिया था फिर अल्लाह उसे क्या कहा था और इसे क्या कह रहा है इन कान फी आही मसरूरा पहले वाले को कहा था वह यन काले वो इला आले ही मसरूरा इसे कहा जा रहा है इन कान फी आले ही मसरूरा तू अपने घर वालों में बहुत हंसी खुशी से जिंदगी गुजारी तूने ना बहुत मस्त था तू तेरा नाम आयावाल पुश्त के पीछे से इसलिए मिला है कि तू घर वालों में बड़ी मस्त जिंदगी गुजारी है बड़ा खुशो था तू नौकर से तेरे पास चाकर थे गाड़ियाँ थी फरावानी का बिजनेस था फरावानी की दौलत थी हर दिन ईद का दिन था हर रात शब बरात थी गोश्तों में बैठा हुआ है खुशगबियाँ कर रहा है कह कहे लगा रहा है घर वालों में भी आ रहा है तो मस्त है तू अपने घर वालों में मसरूर था आज ये हिसाब रहा कि तेरा दान तेरा नाम आया माल तेरे उल्टे हाथ में दिया गया है और जिसको सीधे हाथ में मिला उसके लिए फ़रमाया व यम कल ही मसरूरा अपना नामा यामा लेकर खुशी खुशी वो अपने घर वालों में जाएगा और इसके लिए फ़रमाया कि तू दुनिया में खुश रहा तो अब यहाँ खुश नहीं रहेगा अल्लाह अकबर अंदाज़ा लगा लीजिए सब चीज़ें हमारे पास हैं हमारे भाई हमारे दोस्तों इस पाँच दस मिनट की गुफ्तु गु का मकसद ये है कि कुरान हदीफ़ से ऐसे मुकाम अपने सामने लाएँ हम उनका ज़िक्र करें जिनसे जिनके सुनने से ही हमारे रूटे खड़े हो जाएँ हकीकत हमारे सामने आ जाए ये सब कुछ अल्लाह ने इस तरह बता दिया है जैसे कोई वीडियो हमारे सामने चला दियो अब ये मुझ पर और आप पर मुनसर है कि हम अपने रब का रास्ता इख्तियार कर, कर उस मुकाम पर पहुँचें जहाँ हमारा सीधा न हमारे सीधे हाथ में मेरा रब अपना नामा यामाल दे देना और इस बात से चौंक जाए हम कि मेरे बंदे तुझे किस खुश फहमी ने यह इमसान हो माँ गर रहा बे रब कल कर करीम किस चीज़ ने धोखे में डाल दिया तुझे तुझे पता नहीं है कि किलमैब शहादा तेरा इंतज़ार कर रहा है मेरा रब इस ज़िंदगी में हमें वो अमाल करने वाला बना दे जिनसे उसकी रहमतें नाजिल होती हैं और उन अमाल से दूर रखे जिनसे वे होता है और हमें वो ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फ़रमाए जो उसकी भलाई का रास्ता है उसकी उसके वादे का रास्ता है और वो वादा अल्लाह ताला में अता फ़रमाए व अल बलाग व आखिर व दावाना अनिलहमदुल्ल रब्बिल आलमीन